गोबर करते समय आवाज़ आना, गैस भरना, यदि आपके जो पशु हैं, चाहे गाय हो या भैंस हो या छोटे पशु हो, उनमें गोबर करते समय यदि वो आवाज़ निकालते हैं, कई बार देखा होगा आपके पशु, और उनको बार बार यदि आपके पशु में इस तरह की गैस बनती है, तो मैं आपको बताऊंगा कि घर पर ही आप अपने पशु को यदि जो मिल जाता है, वह यदि आप अपने पशु को पिला देंगे तो बेटर रिजल्ट आपके पशु में मिल जाएगा। तुरंत आपके पशु में आराम हो जाएगा। 100% तक इस तरह की दिक्कतें हैं उनका समाधान आपके पशु में कर सकते हैं बिना किसी साइड इफेक्ट के। कोई भी नुकसान आपके पशु में नहीं करेगा। वीडियो शॉर्ट भी बनाई गई है। चैनल पर नए आए तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन ऑल वाला ऑप्शन दबाएं, और साथ में आप इस चैनल की वीडियो भी शेयर करें और लाइक करें। आप लाइक करेंगे तो मैं ज़्यादा मोटिवेट होऊंगा और अच्छी वीडियो लेकर के आऊँ। देखो, सबसे ज़्यादातर दिक्कतें कई बार पशु में इस तरह की देखने को मिलती हैं कि पशु को जैसे यदि आपने खिलाने के बाद में आपके पशु में पेट में गैस बनती है या अफारा बन जाता है, या कई बार पशु जिससे गोबर करता है तो उसमें से आवाज़ निकालता है, गैस की आवाज़ निकालता है बैठते उठते। कई बार देखा होगा कि आपके पशु में इस तरह की दिक्कत होती है, और कई बार आप उन पशुओं में इस तरह की दिक्कतें, ज़्यादातर दिक्कतें देखने को मिलती हैं, जिसकी वजह से पशुओं का डाइजेशन है वह भी सही नहीं रहता है। तो इसके लिए मैं एक तो ये बताता हूँ कि आप एक तो पशु की डीवर्मिंग, जो पेट के कीड़े मारने की दवा, मैं इसके अंदर ऐड नहीं करा, वो जो आपको देनी है। यदि आपके पशु में इस तरह की दिक्कतें हैं या नहीं भी हैं, तो भी आप अपने पशु को हर 3 महीने में एक बार पेट के कीड़े मारने की दवा आप अपने पशु को ज़रूर दे देनी चाहिए। यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है, चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो नॉन हो, उसमें देना ही देना है। लेकिन इसके साथ आप अपने पशु को क्या करना है कि जब भी इस तरह की दिक्कत देखने को मिले तो आप अपने पशु को सरसों का तेल, जो बड़ी गाय भैंस हैं ज़्यादा बॉडी वेट, तो उन्हें आप 100 ml सुबह सरसों का तेल और 100 ml शाम सरसों का तेल, सिर्फ 3 दिन आप अपनी जो गाय भैंस है उसको पिला दें। कम बॉडी वेट है यानी वजन कम है तो 100 ml पर डे लगातार 3 दिन, यानी 3 दिन से ज़्यादा आपको नहीं देना है। इस तरह के केस में आपको सरसों का तेल लगातार 3 दिन दे दें। ज़्यादा बॉडी वेट जिनका 500 kg से ज़्यादा है तो 100 ml सुबह दे दिया, 100 ml शाम को दे दिया, 3 दिन दे दिया। इससे मैं कह रहा हूँ कि आपके पशु में जो पेट में गैस बनना, अफारा बनना और पेट में जो इस तरह की दिक्कतें हैं, जो आवाज़ निकालती है, वह करना बंद कर देगी यदि आप अपने पशु को देंगे तो। या लंबे समय से यदि आपके पशु में इस तरह की दिक्कतें हैं तो 100 ml आप लगातार 5 से 7 दिन कंटिन्यूटी भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इससे ज़्यादा दिन आपको सरसों का तेल उपयोग नहीं करना है, क्योंकि ज़्यादा दिन यदि आप उपयोग करेंगे तो आपको पता है कि इससे क्या साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। लेकिन नॉर्मल मात्रा में यदि उपयोग करें तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो, दूध देने वाला, सभी तरह के पशुओं के लिए सेफ है। तो एक तो डिवर्मिंग, एक आप सरसों का तेल देख करके आपके पशु में पेट में जो गैस, अपारा, इस तरह की दिक्कतें हैं, उनका समाधान आप आसानी से घर बैठे आप अपने पशु में कर सकते हैं, जो कि ज़्यादातर पशुओं में इस तरह की दिक्कतें हमें देखने को मिलती हैं। तो आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। तो ये वीडियो जितना हो सकता है शेयर कर दें और इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।